महाराष्ट्राचा उत्तर प्रदेश नाही होऊन देणार इम्तियाज जलील सर्व देशवासियांना इच्छा हार्दिक शुभेच्छा रमजानचा महिना आपल्याला संयम बाळगण्यास शिकवतो आज देशात आणि राज्यात जे काही सुरू आहे त्यातून सर्वांना सांगू इच्छितो यामधून बाहेर पडण्याचा संयम ठेवा आमच्या मस्जिद मध्ये बॉम्ब लावून स्फोट करण्यात आला आम्ही नागपूरच्या नेत्यांप्रमाणे शांत राहणार नाही कोणती कारवाई करावी आम्ही कायद्यात राहूनच करणार नरेंद्र मोदी आणि अमित शाह या दोन व्यक्ती फक्त देश चालवत आहेत चलिए मैं अपनी तरफ से आ, सभी देशवासियों को फितर की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ ये रमज़ान का जो महीना है ये मुसलमानों को सिखाता है कि सब्र कैसे करना चाहिए और मुल्क के जो हालात है उसे देखते हुए मैं लोगों से भी यही अपील करूँगा ये वक्त भी निकलने वाला है हमें सब्र करना है और बहुत अमन के साथ बहुत सुकून के साथ ये रमज़ान यहाँ पे गुजरा है बहुत अच्छे तरीके से गुजरा है हम यही उम्मीद करते हैं कि आने वाले वक्त में भी इनशाला जो भाईचारगी हमने शहर के अंदर जिले के अंदर दिखाए हैं वो कायम रहेगी मैं अपनी तरफ से दोबारा आप सभी लोगों को बहुत बहुत ईद की मुबारकबाद पेश करता हूँ मैंने ऐसा कोई ट्वीट नहीं किया है कि जिसकी लेकिन क्या ये बात सही नहीं है कि इस मुल्क के अंदर अगर छोटी सी भी कोई घटना होती है और करने वाला अगर मुसलमान है तो उसके घर को बुलडोज़र से गिराया जा रहा है हमारी इबादत गाह हमारी मस्जिद को जिलेटिन स्टिक से एक तरीके से बम से उड़ाया गया और उसके ऊपर अगर आपने यूएपीए का ए का कानून नहीं लगाए तो क्या संदेश दे रहे हैं आप एक तरफ आपका कानून अलग दूसरे तरफ आपका कानून अलग तो ऐसा नहीं होना चाहिए करके मैंने पुलिस डिपार्टमेंट का शुक्रिया आई जी वहाँ के एसपी, दोनों फौरन जाकर वहां पर कार्रवाई करें हमारी ये मांग है कि सख्त से सख्त उसके ऊपर सेक्शन लगाने चाहिए कि दोबारा कोई भी किसी भी चाहे वो मस्जिद हो मंदिर हो गिरजाघर हो कोई भी वेदतगा हो उसके ऊपर ऐसी कोई घटिया हरकत ना करे एक सबक सिखाने के लिए उनके ऊपर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए पुलिस ने जिस तरीके से काम गिरफ्तारी है, है लेकिन तो एक्सप्लोजिवस एक्ट का, का कानून लगाया गया है और एक्सप्लोजिव एक्ट का अगर आप सेक्शन पढ़ेंगे तो उस हिसाब से ये केस यूएपीए के अंदर में आना चाहिए अगर यही काम अगर इम्तियाज जलील अगर करता तो शायद अभी तक उसके घर पे बुलडोजर पहुंच जाता, यूएपी का कानून लग जाता उसके ऊपर लेकिन यहाँ पर आप अगर छोटे मोटे कायदे कानून वो लगाएंगे सेक्शन लगाएंगे तो कहीं ना कहीं ऐसी हरकतें करने वाले लोगों को है तो आप बढ़ावा दे रहे हैं, हम उम्मीद करते हैं कि जो आज आ, जो कानून का नंगा नाच हम उत्तर प्रदेश के अंदर देख रहे हैं वो हमें महाराष्ट्र के अंदर रो महाराष्ट्रा नाही मिळणार नागपूर प्रकरणामध्ये जी जंगल झाली होती तेव्हा जे लोक बोलत होते जे नेते होते ते आता शांत आहेत आणि ही कारवाई जी झाली त्याच्यामुळे नागरिकांना जर रोष असायला काय आहे किती नागपूरमध्ये जे झाला तर ते जे नेते आहे ते गप्प बसलेले आहे ते याचा प्रश्न तुम्ही त्यांना विचारा मी गप्प बसणारा नाही आहे जिथे जिथे अन्याय होणार जिथे जिथे अशा प्रकारची घटना घडणार आम्ही बोलत राहणार आणि कायद्याच्या चौकटीत राहून आम्ही पोलिसांना फक्त त्यांचं कर्तव्य काय हे दाखवणार आहे म्हणजे आज जे नागपूर मध्ये झाला जे घटना घडली जे दंगा घडला त्याची आम्ही निंदा केली कड्या शब्दामध्ये आम्ही निंदा केली पण याचा अर्थ हे नाही आहे की तुम्ही जे करणारा एक माणूस आहे त्याचा घर तुम्ही बुलडोजरने पाडणार आहे म्हणजे त्याचा दोष असेल त्याच्या आईचा काय दोष आहे वडिलाष है आहे ना कि चलने वाला है अगर यही अगर कानून रखना है तो सारी अदालतों को लॉक कर दो कोई जरूरत नहीं है ताले ठोक डालो अदालतों के ऊपर बोलो हमारा डंडा राज चलने वाला है हम जैसा बोलेंगे फिर पुलिस स्टेशन की जरूरत नहीं है अदालतों की जरूरत नहीं है तुम तुम्हारा है तो नंगा नाच जो कर रहे है वो करो उस हिसाब से फिर देखा जाएगा आगे।, तो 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 आगे सवाल ये पैदा होता है की अतिक्रमण के अंदर था तो क्या नागपुर प्रशासन सो रहा था झटमरा रहा था इतने सालों से कि वहां पर वो ये घटना होती है उसके दूसरे दिन तुमको खबर आती है यानी कि वो बिल्डिंग बनाते वक्त महानगर पालिका के अधिकारियों ने हराम का पैसा लिए होंगे कि बना तो पैसा करके घर बना करके और जब ये मामला हो जाता है तो तुमको ऐसे चीजें नजर आते हैं कि अतिक्रमण है करके उसमें मेरा ये है कि आप जनता को है तो बार बार बेवकूफ नहीं बना सकते है उसमें और कानून अगर है तो वह कानून सबके लिए है और हम तो चाह रहे हैं कि कानून के हिसाब से अगर इम्तिहाजन कानून तोड़ा है तो उसको कानून के हिसाब से कार्रवाई होनी चाहिए लेकिन मेरे लिए कानून अलग और तुम्हारे लिए कानून इस मुल्क के अंदर नहीं हो सकता है ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने एक फरमान जारी किया है की कि पूरे मुल्क के अंदर इसका एहतजाज करना चाहिए और एहतजाज करने का उन्होंने जो तरीका बताया है कि आप जुमे का विदा जब था तो उस दिन जाके है तो आपने सबको कहा गया था कि काले पट्टियां बांध कर कम अज कम अपना रोष अपनी नाराजगी जताए करके लेकिन हमको भी ये मालूम है और इन, इन, मुस्लिम इनको भी पता है कि ये जो हुकूमत बैठी है ये कोई लोकशाही के तर्ज के ऊपर काम नहीं कर रही है यहाँ पर सिर्फ देश दो लोग चला रहे हैं एक नरेंद्र मोदी चला रहे हैं एक अमित शाह चला रहे हैं तो उनको कायदे का कोई मतलब नहीं है अगर कायदा अगर है इस देश के अंदर तो आप मुझे ये बताइएगा कि नागपुर के अंदर जो दंगा हुआ उसकी शुरुआत जिसने की उनको एक दिन के लिए भी आप अरेस्ट नहीं करेंगे अदालत के अंदर टहलते हुए गए और टहलते हुए बाहर निकल के आए मीडिया के सामने इस तरीके से फोटो खिंचा रहे थे जैसा मतलब देश के बहुत बड़ा काम करके आए हुए है देश के लिए जंग जीत कर आए है करके उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी कुणाल कामरा एक जरा सा जोक क्या कर देता है तो आप जिस लोगों ने उसके स्टूडियो के ऊपर जाकर किसी तीसरे आदमी के स्टूडियो के ऊपर जाकर तोड़फोड़ किए हैं उनको आप पंद्रह पंद्रह हजार रुपये के ऊपर अदालत छोड़ देता है मैं अदालत के उस जज को यह कहना चाहूंगा कि इम्तियाज जलील भी अगर जेब में पंद्रह हजार रुपए लेकर अगर निकला बाहर और कहा कि अब मैं ये ऑफिस खोलूंगा जाके करके तो मुझे मालूम है कि तुमको पंद्रह हजार के ऊपर है तो छोड़ना पड़ेगा पंद्रह हजार के बॉन्ड के ऊपर तो अदालतें भी जो फैसला कर रही है हम उसके भी कड़े शब्दों के अंदर निंदा करते हैं अदालतों के इज्जत सम्मान करना चाहिए हम आ, हम बराबर बोलते रहते हैं लेकिन ऐसे लोग जब अदालतों के अंदर आकर जज की कुर्सियों के ऊपर बैठने लगेंगे तो मेरे हिसाब से वो कुर्सी उनके लिए लायक के नहीं है वो उन्हें भी उन कुर्सियों के ऊपर से उतरना पड़ेगा अगर तुम इंसाफ नहीं दे पा रहे तो। कर्जमाफी देण्याचं आश्वासन देवेंद्र फडणवीस यांनी निवडणुकीच्या काळात दिलं होतं मात्र आता अजित पवार म्हणतात की राज्याची परिस्थिती तशी नाहीये त्यामुळे आता काय याचा प्रश्न याच्या उत्तर शेतकऱ्यांनी त्यांना विचारावं ह की बाबा तुम्ही आम्हाला सांगितलं होतं की आम्हाला हे कर्ज माफी करणार आहे सप्त मध्ये आल्यानंतर खुर्शीवर बसल्यानंतर सगळं विसरणार जे आमची लाडली बहीण होती पंच्याहत्तर वर्षानंतर या सगळ्यांना कळालं होतं की आमची बहीण पण आहे अरे मेरी लाडली बहीण बी हे कर आता एकवीस सव देण्याचं हे केलं होतं आश्वासन केलं होतं आता ते म्हणतं की नाही तिजोरी खाली पडलेली आहे आम्ही तर सुरुवातीपासून बोलत होते हे सिर्फ इलेक्शन तक नौटंकी और नाटक करण्या खेळ था अब किसानों ने भी बैठ जाना चाहिए महिलाओं ने भी अब बहुत उम्मीद नहीं करनी चाहिए क्योंकि उनकी हुकूमत बन चुकी है अब पांच साल का इंतजार करना कि पांच साल के बाद दोबारा आएंगे फिर दोबारा खसमे वादे करेंगे और फिर निकल के चले जाएंगे ना सर्व मुस्लिम बांधवांना आज रमजान ईद खूप शुभेच्छा गेल्या महिनाभरापासून पोलीस प्रशासन सर्व धर्मियांबरोबर ते नियोजन करून योग्य प्रकारे बंदोबस्त लावलेला होता आणि आज देखील योग्य प्रकारे नियोजन सर्व्हिस आम्ही केलेलं होतं आणि सर्व लोकांनी कालचा आपल्या गोळीप्रवास असेल आज रमजान ईद आहे आणि सर्वांचं चांगल्या प्रकारे सहकार्य प्रशासनाने मिळालेलं आहे अशाच प्रकारे शहर आपल्या जे औद्योगिक येणार दहा वर्ष शहर आहे हे नावावर करेल याची मला खात्री थी आहे थी निश्चितच आम्ही सर्व लोकांना एकत्र कॉन्फरन्समध्ये घेऊ आणि योग्य प्रकारचं बंदोबस्त असं नियोजित मला खात्री आहे की सर्व बंदोबस्त आणि सर्व सण शांततेतून सुवस्थित पाहू